सो गाइस, हेलो, हाउ आर यू? आई थिंक सब ठीक हो। तो गाइस, अभी ना हम ओनली कफ वीडियो बनाएंगे, स्पीड करेंगे ओनली कफ। उसके साथ थोड़ा सा स्पीड भी आ सकती है। तो बहुत जन रिक्वेस्ट कर रहे थे ये वाला वीडियो बनाने के लिए। तो देखो, इसमें हम ना कटोरी ले लिए हैं यहाँ। ये देखो, यहाँ कटोरी, प्लेन कटोरी है, एकदम खाली है। तो इसमें हम ना हाफ कफ डालेंगे, ठीक है। थोड़ा सा कफ निकला। सो गाइस, फिर से देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा कफ जमा हुआ है। अभी हम फिर से जमा करेंगे और कफ। ये खाली ना कफ भला स्पीड है। तो आप देख सकते हो, यहाँ हम स्पीड जमा कर रहे हैं। आई थिंक आपको लाइट कम आ रही है ना। क्या करें, बाहर ना बैठने से ना ठंडा लग रहा है, तो इसीलिए हम ना घर में ही करना पड़ रहा वीडियो। देखिए आप, कफ है। कफ है, ओनली कफ है। देखो देखो, देख सकते हो। एक्चुअली ना तबीयत बहुत ख़राब है। आवाज़ सुन के आपको ना शायद पता चल रहा होगा कितना की तबीयत ख़राब है। तो फिर भी हम वीडियो बना रहे हैं सिर्फ आप लोग के लिए। कफ है, बहुत कफ है। ठीक है, देख रहे हो, पूरा कफ से ना भरा हुआ है यहाँ। और भी हम निकालने का कोशिश कर रहे हैं। पूरा कफ ही कफ है यहाँ, आप देख सक रहे हो। आई थिंक आपको दिखाई दे रही है। मैं जूम करके ना बाद में बैक कैमरा करके दिखा देंगे, ठीक है। देख रहे हो कितना कफ निकल रहा है। ठीक है, सब तो कफ निकल गई है गाइस। तो हम चलिए, अब आपको ना ये देखो ऐसे ही है। आपको चलिए हम फ्लैश करके दिखाते हैं। ये देखो,
ठीक है, बहुत सारा इसमें कफ है। कैसा लगा वीडियो गाइस बताना, ठीक है, कफ वाली वीडियो।